हेलो दोस्तों। तो आज मैं आ गया हूँ डीप फ्रिज चेक करने के लिए। इसमें कस्टमर ने बोल रहा था कि बहुत साउंड करता है, तो आज हम लोग यही डीप फ्रिज का चेक करने के लिए आया है। और इसमें बहुत सामान भरा पड़ा हुआ था, तो हम लोग निकाला है। और इसका बैड स्मेल तो बहुत है। जो टेक्नीशियन है उसका पता होगा कि फ्रिज न चलने पर अगर उसका अंदर में कोई सामान रह जाए तो कितना स्मेल होता है। तो इसमें बहुत स्मेल था। हम लोग अभी इसका चेक करने के लिए जा रहा है। ये जनरल डीलक्स का डीप फ्रिज है, तो हम लोग चेक करने के लिए अभी जा रहा है उसमें कि क्या प्रॉब्लम है नहीं है। तो हम लोग इसमें बैक साइड में आया है अभी। और सप्लाई देने के बाद में ये कंप्रेसर का कूलिंग फ़ैन जो होता है वो नहीं चल रहा है, वो जाम हो गया है, इसीलिए इसका साउंड आता है। कंप्रेसर अच्छा चलता है और ट्रिप हो जाता है, तो एक यही कारण होगा कि फ़ैन का वजह से नहीं चल रहा है। तो हम लोग फ़ैन रिप्लेस करेंगे। और अभी मैं फ़ैन निकाल रहा है इसका। और फ़ैन में इतना कचरा हो गया है, ये कचरा का वजह से पूरा फ़ैन जाम हो गया है। तो हम लोग रिस्क नहीं लेंगे इसमें, इसको रिपेयर नहीं करेंगे। एक ही बार हम लोग नया इसमें डालेंगे। बच गया। तो आप देख रहा है कितना कचरा है इसमें लगा हुआ। और ये तो हम लोग बच गया, नहीं तो हम लोगों का करंट भी लग सकता था। ये तार में टेप नहीं लगाया था, ऐसे ही नंगा तार छोड़ दिया था कोई दूसरा टेक्नीशियन आ करके। तो मैं इसको अच्छा सा चेक करेंगे कि इधर जॉइंट वॉइंट तो नहीं है। और अभी तो सब जगह में देख रहा है किधर भी जॉइंट सब नहीं है। तो हम लोग ये फ़ैन मोटर ओनली चेंज करेंगे और फिर चला के देखेंगे इसमें कि 220 से 245 का ये सप्लाई का थर्मोस्टेट बटन हो गया। और अभी देख रहा है मोटर का हम लोग ये कर रहा हूँ तो जाम हो रहा है। और मोटर में कचरा का वजह से ये ऐसा हो गया है। और थोड़ा थोड़ा मोटर बबलिंग भी है, आगे पीछे होता है। ये 220 वोल्ट का है, सिंगल फेज। तो नया मोटर ला के हम लोग इसमें फिक्स करेंगे। तो अभी जैसा कि आप देख रहे हैं नया मोटर हमारा आ गया है। ये नया मोटर है और पुराना मोटर ये वाला है जो मैं हाथ में लिया हूँ अभी। और नीचे में बांधा हूँ, इससे पहले दूसरा टेक्नीशियन आके ऐसे ही बांध के गया था, तो मैं भी ऐसे ही बांध दे रहा हूँ। और ये मोटर का शाफ्ट और पुराना वाला मोटर का शाफ्ट डिफरेंट था, तो हमको फ़ैन ब्लेड भी लेना पड़ा। तो मैं फ़ैन ब्लेड भी नया डाल दिया गया इसमें। और अभी मैं मोटर लगा दिया है, अच्छा से चेक कर लेता हूँ कि किधर टच हो रहा है कि नहीं हो रहा है बॉडी में। और इसका बाकी था केबल कनेक्शन करना। ये दोनों वाइट कलर का केबल आ रहा है, जो ब्लैक कलर का 2 केबल है, उसका साथ में मैं दोनों वायर का बारी बारी से जोड़ दिएगा। तो मैं जोड़ दिया है। अभी सप्लाई ऑन किया है हम लोग। और अभी चेक करेंगे कि फ़ैन चलता है कि नहीं चलता है, साउंड करता है कि नहीं। तो पावर आप देख रहे हैं, पावर आ गया है। और फ़ैन भी देख लीजिए, बहुत मस्त तरीक़ा से चल रहा है, बहुत अच्छा हवा दे रहा है। और कंप्रेसर भी स्टार्ट हो गया है, तो कंप्रेसर में भी अच्छा कूलिंग हो रहा है। देख रहे हैं कंप्रेसर भी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। और ये फ़ैन तो बहुत लाजवाब हो गया है, बहुत मस्त हवा दे रहा है। और ये बोल रहा था कि फ़ैन का वजह से कंप्रेसर ट्रिप भी हो रहा था, तो हम लोग कुछ देर चेक करेंगे। और चेक करने के बाद में 15-20 मिनट चलाया है, तो कूलिंग भी बहुत मस्त है डीप फ्रीज़र में। आगे पीछे चारों साइड उसका फ्रंट साइड उसमें देखेंगे कि कूलिंग कैसा है। तो चारों साइड में अच्छा कूलिंग हमको मिल रहा है। तो अभी ये और ये हो गया डोर, जब हम